आज का महामुकाबला बहुत ही खतरनाक होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर लड़ेंगे मजनू वर्सेस नन्हा पहलवान। लेकिन नन्हा पहलवान अभी तक दिखाई नहीं दिए हैं, हमको तो लगता है साला डर गए। आराम से आया करो बेटा। अबे ट्रेनर, मुकाबला शुरू कराओ। साले तू हट साला, हम इससे कुश्ती नहीं लड़ेंगे। साला इधर उधर घास कूद रहा है। ओ माय गॉड, ये मैं क्या दिख रहा हूँ? मजनू फुल गुस्से में देसी का पहुआ उठाकर गटागट लील रहे हैं। खत्म। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। रुको जरा। अरे बाप रे।